आज हम बनाने जा रहे हैं पानी पूरी। तो मैं आलू को तैयार करने जा रही हूँ। तो अभी मैं गैस चालू करूँगी। नौ मिनट के बाद आलू उबल जाएंगे। ये पतास हैं जो 18 रुपए के मिलते हैं मार्केट में। अभी मैं इनको बनाऊंगी। पतास से हो गए हैं तैयार। अब है खाने की तैयारी। देखो कितने अच्छे हुए, मार्केट जैसे ही जो हमें थैले में मिलते हैं। मेरा पानी का मसाला एकदम तैयार हो गया है। मेरे पानी पतास से हो गए तैयार। पानी पूरी हो गई है तैयार। पानी देखिए, मसाला एकदम तैयार है। पतास से एकदम तैयार है।